ये लड़का एक वीडियो देखता है जिसमें एक आदमी ने एक विशाल सीप को खोला तो उसके अंदर से बहुत सारे मोती और एक हीरा निकलता है, लेकिन उसे विश्वास नहीं होता है और वो इसे स्वयं आजमाने के लिए एक विशाल सीप की तलाश में एक झील की ओर चला और कुछ समय बाद उसे वास्तव में एक सीप मिल जाता है और वो उत्साहित होकर सीप को घर लेकर आ जाता है और अपनी टेबल पर ही उसे खोलता है। फिर उसे काटना शुरू कर दिया, ये सोचकर कि क्या वास्तव में इसके अंदर एक असली मोती होगा। लेकिन उसे देखने से पहले एक तरफ है पैसा और दूसरी तरफ है माँ बाप। आप किसको पसंद करोगे? माँ बाप को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और 3 दिल कमेंट करना ना भूलें। और अगर आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रीमिक्स पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर 2 सेकंड के लिए टैप करोगे तो कुछ ऐसा मैजिक होगा। लास्ट में बहुत सारे मोती